भाई तिवारी जो है ना भैया, वो मतलब कि डायरेक्टर थे। उन्होंने अपने पूरे परिवार को मतलब कि सीट दिया पैसे पे। करना हुआ तो छात्र तो सरकार को झुका दिए। आप लोगों का हम लोग भी झुका के ही मानेंगे भैया। सीट बेचने का भी काम किया, सेटिंग बहुत तरह के एलिगेंस है। और मेन मांग क्या है, जेपीएससी को लेकर है या जेपीएससी का कुछ दिन पहले एग्जाम हुआ, उसका फिर से मतलब कि पेपर लीक हुआ। मेरा भी पेपर लीक हुआ, 10 का पेपर लीक हुआ था। झारखंड पुलिस में 10 साल से बहाली साल से नहीं हुआ है। क्या लग रहा है, सरकारें झुकेंगी? सरकार ने, लेकिन हम लोग अब यहाँ पे जब तक नहीं हम लोग का एथियो का मांग पूरा होगा। तो वो आए थे, उन्होंने कहा कि सरकार मतलब बात करे एक मतलब कि कमरे में। हम लोगों ने कहा नहीं, जो भी मतलब जो होगा बात होगा मीडिया के फुल मतलब सामने होगा। नमस्ते। जैसा कि हमने वादा किया था कि हम रांची प्रोटेस्ट में जरूर जाएंगे। जंतर मंतर के बाद हम रांची प्रोटेस्ट में भी आ गए हैं। यहाँ पे भी बहुत बड़ी संख्या में छात्र धरने पे बैठे हुए हैं। सवाल वही है, अकाउंटेबिलिटी का सवाल है कि सरकार जिम्मेदारी कब लेगी, सरकारें अपनी जिम्मेदारियाँ कब समझेंगी। बाहर भारी बारिश हो रहा है, हम आपको विजुअल से दिखा रहे हैं। इन सब के बावजूद एक छोटा सा टेंट लगा हुआ है जो मंच के ठीक सामने है। हमारे साथ कुछ छात्र हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। इनकी मांगे क्या हैं, क्योंकि ये इस प्रोटेस्ट की पूरी देश में चर्चा चल रही है, तो ये ज़रूरी हो जाता है कि छात्रों की मांग क्या है ये जनता तक जाए और क्लैरिटी के साथ जाए कि आखिर जेन्युइन में इनकी मांगे हैं क्या। भैया कहाँ से हो? हम लोग तो भैया गिरिडीह से हैं। कहाँ से? गिरिडीह। आप लोग जो धरना पर बैठे हुए हो, मेन मांग क्या है? जेएसएससी को मांग, सबसे पहला मांग यही है भैया कि हम लोग का जो मतलब झारखंड सीजीएल का उसका जो एथी है भर्ती मतलब तुरंत ही उसका एथी मतलब किया जाए, उसका सीबीआई जांच हो। झारखंड पुलिस और मतलब झारखंड दरोगा का तुरंत मतलब कि वैकेंसी आए। हम लोग लगभग मतलब 10 सालों से मतलब कोई यहाँ का एथी नहीं हो रहा है। यहाँ का मतलब बहुत गंदा सिस्टम मतलब कि हो गया है। ये जो मतलब सरकार है कोई काम नहीं कर रही, विद्यार्थी के लिए कुछ काम नहीं हो रहा है यहाँ पे। विद्यार्थी के लिए कोई काम नहीं हो रहा, जिससे कि मंच से कहा जा रहा था कि 24 साल हो गए झारखंड को अलग हुए, है ना। इन सब के बावजूद भी अभी जो जेएसएससी का जो एग्ज़ाम है सिर्फ 14 बार या 15 बार ऑर्गेनाइज। जेपीएससी का हुआ। जेपीएससी, यस सर। अच्छा। और मेन मांग क्या है, जेपीएससी को लेकर है या जेपीएससी का कुछ दिन पहले एग्जाम हुआ, उसका फिर से मतलब कि पेपर लीक हुआ। उसमें हम लोगों का मतलब बहुत सालों का मतलब जो था मेहनत था वो फिर से मतलब ख़राब हो गया। आप यहाँ पे कितने दिन से? हम यहाँ पे मतलब कि 2 दिनों से हैं। 2 दिन से। रात में कहाँ रह रहे हैं? यहीं पे रह रहे हैं। और भाई खाना पीना यही जो मिल रहा है वही खा रहे हैं। फिर मतलब आए मतलब लेके हुए मतलब घर से लाए हुए चना वना लाए हुए हैं। क्या लग रहा है, सरकारें झुकेंगी? सरकार ने, लेकिन हम लोग अब यहाँ पे जब तक नहीं हम लोग का एथियो का मांग पूरा होगा तब तक हम लोग यहीं रहेंगे, धरना देंगे तब तक। सरकार की तरफ से कोई बातचीत करने के लिए आया था कभी? आया था। कौन आया था? सरकार से मतलब एसडीओ जो हैं वो आए थे। एसडीओ, अच्छा, वो आए थे। उन्होंने कहा कि सरकार मतलब बात करे एक मतलब कि कमरे में, लेकिन मतलब हम लोगों ने कहा नहीं, जो भी मतलब जो होगा बात होगा मीडिया के फुल मतलब सामने होगा। अच्छा। बंद कमरे में बोला गया कि बातचीत करने की? हाँ, जो 5 था वो मतलब ग्रुप का मतलब मेंबर को, लेकिन हम लोगों ने कहा नहीं, जो भी होगा बात होगा मीडिया के सामने होगा। भैया आप कहाँ से हो? मैं भी राजधनवार से हूँ। कहाँ से? राजधनवार गिरिडीह जी। तो आप मास्टर्स के स्टूडेंट हो या क्या? नहीं, मैंने ग्रेजुएट किया है और दरोगा का तैयारी करने मतलब मेरा चल रहा है, लेकिन पिछले 8 सालों से दरोगा का कोई भर्ती झारखंड में नहीं आया है। झारखंड पुलिस का 4900 पद आया था, जिसमें वो उसको भी रद्द कर दिया गया सबसे पहले, और कहा गया कि पद बढ़ा करके आएंगे। पद तो नहीं आए, हमारे पैसे भी रख लिए गए। जो 10 सालों से झारखंड पुलिस का यहाँ पे मतलब बहाली नहीं हुआ है। झारखंड पुलिस में 10 साल से बहाली 10 साल से नहीं हुआ है जी, बिल्कुल 10 साल से कोई भर्ती नहीं है झारखंड। दरोगा की? दरोगा का भाई मतलब 8 साल से लगभग 2018 में आया था वैकेंसी लास्ट दरोगा की। हाँ, 10 सालों से यहाँ पे नहीं मतलब बहाली हुई है झारखंड पुलिस की। तो बाबू आप तो बहुत छोटे लग रहे हो, आप बताओ आप कहाँ से आए हो? हम जामताड़ा से हैं। थोड़ा सा आगे आ जाओ। आप कहाँ से आए हो? जामताड़ा से। जामताड़ा से। क्या पढ़ाई कर रहे हो? हम 12th में हैं अभी। तो ये तो भैया लोग तो बैठे हैं तो समझ में आ रहा है, इन लोग को नौकरी नहीं मिल रही है। हम लोग अभी, मेरा भी पेपर लीक हुआ, 10 का पेपर लीक हुआ था मेरा। 10th का? मेरा भी 10 का पेपर लीक। 10वीं का भी पेपर लीक? हाँ जी, 10वीं का अभी यहाँ पे मतलब पेपर लीक हुआ है। 10वीं का, 12वीं का मतलब फिजिक्स का भी हुआ था पिछली बार।
यहाँ पे पेपर लीक बहुत बड़ा समस्या हो चुका है झारखंड का। जेपीएससी का इतनी बड़ी संस्था है, जेपीएससी का मतलब कि हो गया मतलब पेपर लीक। जेएसएससी सीजीएल का पूरे पैसों पे मतलब कि बिक गई सीट, 30-30 लाख में उसका मतलब सीट बिका हुआ है, 30-30 लाख में। तो भाई पेपर लीक हुआ तो क्या समस्याएं हैं ये बताओ ना। जैसे कि हम लोग का हिंदी और साइंस का पेपर लीक हुआ था, 10 का हिंदी और साइंस का पेपर लीक हुआ था। तो इसके कारण हम लोग को फिर से एग्ज़ाम देना पड़ा, फिर से हम लोग को सेंटर जाना पड़ा, फिर से एग्ज़ाम देना पड़ा। फिर से एग्जाम देना पड़ा। हाँ, फिर से एग्ज़ाम देना सरकार एक्सेप्ट की कि पेपर लीक हुआ है? पड़ा। सरकार पहले एक्सेप्ट नहीं की कि ये नहीं हुआ है लीक, फिर इसको प्रूफ दिया, फिर एक्सेप्ट की, फिर बोला कि नहीं मतलब थोड़ा सा स्टूडेंट ही लीक किया है। आप ही बताइए स्टूडेंट किसे लीक करेगा? सब तो सरकार के हाथ में है, जैक के हाथ में है। भाई जंतर मंतर पे धरना हुआ तो छात्र तो सरकार को झुका दिए हैं, आप लोगों का मतलब हम लोग भी झुका के ही मानेंगे भैया, तो कुछ भी हो जाए हम लोग को मतलब बस एक ही मतलब कि मांग है कि झारखंड सीजीएल जो हुआ है उसका जो पहली बात तो ये कि झारखंड सीजीएल 2015 में उसका मतलब एथी आया, वैकेंसी आया, मतलब फिर मतलब 24 में एग्ज़ाम हुआ, एग्ज़ाम फिर वो मतलब कि कैंसिल हुआ, फिर 25 में मतलब कि एग्ज़ाम हुआ, फिर उसके बाद भी मतलब पैसा पे मतलब कि बिक गया सीट। जितना भी मतलब बहाली हुआ है अभी जो मतलब अभय तिवारी हुए हैं ये मतलब पैसे पे। ये अभय तिवारी का क्या मामला है थोड़ा बताओ। यही मतलब सीजीएल जो है टॉपर है, ये अच्छा। सीजीएल टॉपर है, सेकंड टॉपर। इन्होंने अपने पूरे मतलब कि परिवार में, अपने पूरे मतलब कि रिश्तेदार में पैसे से सीट को मतलब कि बांट दिए, ये पैसे से। ये सीजीएल टॉपर हैं और इन्होंने पैसे से बांट दिया है। हाँ जी, आइए ना भैया। अरे आइए, नहीं शर्माइए, आइए। हम शर्माएंगे नहीं, हम बोलेंगे। इधर आइए ना भैया, थोड़ा कैमरे का फ्रेम में। थोड़ा इंडिविजुअल स्वतंत्र मीडिया है तो थोड़ी समस्याएं आती है हम लोग। आइए आ जाइए फ्रेम में। भैया ये कह रहे हैं कि कोई तिवारी, क्या तिवारी नाम बता रहे हैं? अभय तिवारी। क्या मामला है इनका, ये अभय तिवारी का? अभय तिवारी अभी तक झारखंड में जितना भी एग्ज़ाम हुआ, पीजीटी हो, सीजीएल हो, जेपीएससी के जितना है सब एग्ज़ाम निकाल लिया है। और वो पैसा लेन देन का भी मामला बहुत गंभीर आरोप है उसमें, से सीट बेचने का भी काम किया है, सेटिंग बहुत तरह के एलिगेंस है। सीआईडी अभी जांच कर रहा है और जैसे जैसे बात होगा वो अपना भाई का, अपना पत्नी का सीजीएल में रैंक 2 लाया है। कब? अभी सीजीएल जो 25 में हुआ है, सीजीएल में बहुत तरह का वो है, अनियमितता है, उसी को लेके अभय तिवारी का गिरफ्तारी हुआ है। और उसका कनेक्शन जेपीएससी से भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि जो टीडीपीएल कंपनी का एग्ज़ाम कराया है वो उसका मार्केटिंग मैनेजर है और खुद सीजीएल का रैंक 2 है। सोच लीजिए कि जेएसएससी और जेपीएससी दोनों का मामला इसमें जुड़ा हुआ है। अच्छा जा रहे हैं, चलिए। उधर भीड़ भाड़ आ गई तो वो जा रहे हैं। कह रहे हैं भैया कि वो डायरेक्टर था और अभय तिवारी जो है ना भैया वो मतलब कि डायरेक्टर थे, उन्होंने अपने पूरे परिवार को मतलब कि सीट दिया पैसे पे, पूरे परिवार को जो था सबको पैसे पे मतलब कि सीट दिया। उसके बाद वो जो है अभी मतलब जेल में है। जेट का झारखंड का जितना भी एग्ज़ाम हुआ है, झारखंड नगर पालिका, जेएसएससी, सीजीएल, हर सीट को उन्होंने पैसे पे मतलब कि बेचा। और वो मतलब खुद यहाँ का जो मतलब एथी है, वेंडर है, उसका वो मतलब कि एथी है। अच्छा, मतलब वेंडर में उनका, वो वेंडर का मतलब डायरेक्टर है, वो वेंडर का एथी है, वो डायरेक्टर वेंडर का। तो एक छोटी सी रिपोर्ट है, हम पूरी रात डटे रहेंगे इस मंच पे और ढेर सारी रिपोर्ट हम लेके आएंगे, दिखाएंगे क्या है पूरा झारखंड के युवाओं का दर्द, हम आपको बताने की और समझाने की कोशिश करेंगे। आप न्यूज़ बेल्ट को सब्सक्राइब कीजिए और हम वादा करते हैं कि जब तक ये धरना चलेगा हम एक एक मिनट की खबर पूरी रात जग के आपके लिए दिखाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, फॉलो करना ज़रूर। धन्यवाद।